हमारे एक यूज़र है जिनका ये क्वेश्चन है कि सर हमारा IQ9 SC है मॉडल, जिसका स्पीकर ख़राब हो गया है, स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है, तो उसको हम कैसे सॉल्व करें, कैसे उस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करें। तो दोस्तों हाँ, बहुत अच्छा है ये क्वेश्चन। और मैं आपको बता दूं दोस्तों कि अगर इस तरह की अगर प्रॉब्लम आती है अगर आप लोगों को, चाहे स्पीकर से रिलेटेड हुआ, चाहे कैमरा क्लियर नहीं आ रहा है, या फिर माइक से आवाज़ नहीं आ रही है, रिसीवर से आवाज़ नहीं आ रही है, जो कान में लगा के जो सुनते हैं, तो इस तरह की चीज़ें अगर आपके साथ भी प्रॉब्लम हो रही है, तो इन सब चीज़ों के लिए आपको क्या है कि लोकल शॉप पे या फिर सर्विस सेंटर विजिट करने की ज़रूरत नहीं होती है। इसके लिए आप घर बैठे ही अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हैं। और जैसा कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि उसके लिए आपको सिर्फ प्रिकॉशन रखने की ज़रूरत होती है, बाकी कुछ नहीं। लोगों ने बहुत ज़्यादा हवा बना रखा है कि रिपेयरिंग करना बहुत टफ है, एंड्रॉयड हैंडसेट को में प्रॉब्लम जो आती है उसको रिजॉल्व करना बहुत टफ है। लेकिन अगर एक्चुअली देखें दोस्तों, तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ आपको प्रिकॉशन रखना है, थोड़ा सा पेशेंस रखना है, और अपना प्रोडक्ट जो है ना, ये हैंडसेट अगर हम बात करें आपका है तो आप ही का प्रोडक्ट है, तो आपको इसका ज़्यादा टेंशन होगा। अगर आप एक थर्ड पर्सन देते हो तो उसको ये आपके प्रोडक्ट से कोई मतलब नहीं है कि कितने का है, कितने कितने अच्छे से रखना, कोई मतलब नहीं है। तो वो इतना अच्छे से यूज़ नहीं करेगा जितने अच्छे से आप यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों, जब आपको पता है कि आपका प्रोडक्ट है, आपको यूज़ करना है, तो फिर आप ना अपने जो छोटे छोटे प्रॉब्लम होते हैं, उन प्रॉब्लम के लिए आप लोकल शॉप क्यों विजिट करते हो? उसके लिए आप घर पे ही, आप उनसे कहीं बेटर कंडीशन में आप अपने घर पे ही अपने प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हो। तो दोस्तों, आज मैं इसी प्रॉब्लम को लेकर आया हूँ कि अगर आपके हैंडसेट में कोई भी हैंडसेट है, किसी भी कंपनी का है, कि कोई भी मॉडल हो, और उसमें अगर आपको स्पीकर से रिलेटेड अगर प्रॉब्लम आती है, तो उस प्रॉब्लम को आपको कैसे सॉल्व करना, वो भी घर बैठे बिल्कुल फ्री, वो कैसे मैं बताऊँगा। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन जो लोग हमारे चैनल पहली बार हैं, प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो दोस्तों, मान लीजिए ये भी हमारे पास एक वीवो का V29 हैंडसेट है। तो मैं बताता हूँ कि आपने अगर स्पीकर की प्रॉब्लम और आपको आ रही है आपके हैंडसेट में, तो उसको कैसे सॉल्व करना है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको जो बैक कवर है, जो बैटरी कवर है, उसको बैक पैनल बोलते हैं, तो उसको पहले आपको रिमूव करना है। कैसे करना है ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। और अगर आप जो लोग नए हैं, जिनको नहीं पता, हमारे चैनल विजिट करें, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोग वहाँ जाकर विजिट करके देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको बैक पैनल को रिमूव करना है। रिमूव करने के बाद आपको, मैं हमेशा रिपेयरिंग के 3 प्रोसेस बताता हूँ कि जब भी आप रिपेयर करें 3 स्टेप में करें। फर्स्ट स्टेप मदरबोर्ड होता है, सेकंड आपका बैटरी होता है, थर्ड स्टेप आपका एयरबोर्ड होता है, जो सब पीसीबी बोलते हैं, ठीक है। अब इसके लिए आपको प्रॉब्लम आ रही है स्पीकर से। अब स्पीकर से पहले बता दूँ क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है। आपका स्पीकर नॉइजी हो सकता है, आपका स्पीकर में वॉइस तो आ रहा है लेकिन बहुत स्लो आ रहा है, ठीक है। या आप कोई कॉल आ रहा है, कोई गाना सुन रहे हैं, तब जैसे फटने की आवाज़ आती है कि वॉइस क्लियर नहीं आ रही है, वॉइस फट फट के आ रही है, तो इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है। या फिर आपके स्पीकर से वॉइस आ ही नहीं रहा है, तो इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों, तो इसको आप कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं, ये आज मैं बताऊँगा। तो सबसे पहले आपको एक प्रोसेस होता है दोस्तों, आपने हैंडसेट में कभी कभी ऐसा होता है आपके वॉइस नहीं आ रही है, तो उसके लिए क्या होता है दोस्तों, आप सीधे अपने हैंडसेट को रीसेट कर देते हो। हार्ड रीसेट नहीं करना है आपको, जो सेटिंग रीसेट होता है, अगर उसको रीसेट कर देते हो सेटिंग में जाकर, तो आप उससे भी कभी कभी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो और उसको करने के बाद भी प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं होता, तब आपको ज़रूरत पड़ती है आपको हार्डवेयर करने के लिए आपको बैक पैनल रिमूव करना है। रिमूव करने के बाद आपको जो आपका जो ईयरबोर्ड सेक्शन है, ये सब पीसीबी, यहाँ पर आपका स्पीकर लगा होता है, इसको आपको रिमूव करना होगा। और रिमूव करते समय मैं हमेशा दोस्तों एक बात बोलता हूँ कि जो स्क्रू जो होता है दोस्तों, स्क्रू की साइज़ वो बहुत मैटर करता है। क्योंकि हम बता दें दोस्तों, अच्छे एक्सपीरियंस जो जिनको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस होता है हैंडसेट रिपेयरिंग का, वो भी इसमें मात खा जाते हैं। कहीं न कहीं वो स्पीकर स्क्रू के साइज़ को फाइंड नहीं कर पाते हैं और गलत जगह उसको फिक्स कर देते हैं, और उसकी वजह से अदर प्रॉब्लम भी क्रिएट हो जाता है हैंडसेट में। और ये सारी प्रोसेस दोस्तों आपने घर बैठे ही कर सकते हैं। ऐसा कुछ भी डरने की ज़रूरत नहीं होती कि आपका हैंडसेट कैसे होगा, क्या होगा, कुछ भी नहीं दोस्तों। आपने इतने सारे मैंने वीडियो असेंबल बना के अपने चैनल में मैंने अपलोड कर रखे हैं, आप लोग देखते होंगे, कुछ भी नहीं है, सिर्फ कॉन्फिडेंस की ज़रूरत होती है। ये आपका स्क्रू साइज़ छोटा है, ठीक है। आपको ईजिली यहाँ पर इसको पिक करना है। ये आपने कर लिया। अब देखो दोस्तों, ये है आपका स्पीकर, आपको दिखा दूँ, ये आपका स्पीकर। तो ज़्यादातर एंड्रॉयड हैंडसेट में आपको जो स्पीकर है वो ऐसे ही मिलेगा, ठीक है दोस्तों, ऐसे ही स्पीकर आपका फिक्स होता है। अब इसमें क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले दोस्तों, आपको ये जो नेट है,
स्पीकर का नेट आप यहाँ देख सकते हैं। ये देखिए, ये जो आपका स्पीकर का नेट है, इसमें क्या है दोस्तों कि डस्ट बहुत ज़्यादा आ जाता है। डस्ट कैसे आता है दोस्तों, बता दो आपको। ये जो एरिया है, ठीक है, स्पीकर का जो हेडसेट में जो ये होल्स दिख रहे हैं, ये इसकी वजह से डस्ट आपका इंसर्ट होता है, इसकी वजह से डस्ट आपका अंदर जाता है, जिसकी वजह से अंदर प्रोटेक्शन के लिए नेट दिया गया है दोस्तों। लेकिन ये नेट आपको एक लिमिट तक ही सेफ रख सकता है, लेकिन जब बहुत ज़्यादा डस्ट भर जाएगा, जब यहाँ डस्ट बढ़ते बढ़ते यहाँ पर रेसे आ जाएंगे, तो कहीं ना कहीं स्पीकर के साउंड को कम करेंगे। तो इसलिए दोस्तों सबसे पहले हम क्या करते हैं कि स्पीकर के ये जो डस्ट है इसको क्लीन करते हैं। इसको क्लीन करने के लिए जो आपका एंटी स्टैटिक जो ब्रश होता है, इसके थ्रू आपको पहले स्पीकर के नेट को अच्छे से क्लीन करना है, ठीक है। आपको ज़्यादा डस्टी लग रहा है, ज़्यादा अगर इसमें धूल गए हैं या आपको दिख रहा है रेसे दिख रहे हैं, तो इसके लिए दोस्तों आपको थोड़ा सा आईपी का यूज करना है। जैसा मैं हमेशा बताता हूँ, आईपी आपको जब भी हेडसेट रिपेयर करते हैं तो आपको आईपी की रिक्वायर्ड होती है, तो आप लोग आईपी ज़रूर रखें। इसके लिए आपको थोड़ा सा आईपी लेके ब्रश से आपको इसको प्रॉपर इसको क्लीन करना। इससे ऐसा माइंड ना है कि लिक्विड है, जैसे लिक्विड चीज़ अगर इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट जाता है तो डैमेज कर देता है, तो ऐसा नहीं कि लिक्विड है तो डैमेज कर देगा, नहीं, ये इसके फ़ायदे के लिए होता है। आईपी ये पूरी तरह से जो कार्बन्स होते हैं, जो जर्म्स होते हैं, उसको पूरा प्रॉपर तरीके से क्लीन कर देते हैं। तो इसको ये प्रॉपर तरीके से क्लीन कर देगा। अगर डस्ट है या फिर कोई कार्बन भी जमा है तो उस चीज़ को क्लीन कर देगा। तो सबसे पहला स्टेप दोस्तों आपका ये रहा, ठीक है, आपको इसको क्लीन करना है। इसके बाद दोस्तों सेकेंड जो आता है, सेकेंड ऑप्शन आता है आपका कि जो आपका स्पीकर है कहीं ना कहीं मदरबोर्ड या करंट जो आ रहा है उससे कहीं कनेक्ट होगा ना, तभी तो आएगा। इस आवाज़ कैसे आएगी स्पीकर में, तो उसके लिए दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये एपीसी, ये एपीसी जो है ये स्पीकर का एपीसी है, यहाँ से ये कनेक्ट हो रहा है, ये एपीसी इसके अंदर से गया हुआ और यहाँ पर स्पीकर से कनेक्ट हो रहा है। तो कभी कभी क्या होता है दोस्तों, ये जो आपका कनेक्ट, ये जो एपीसी जो कनेक्टर है, इस पर कभी कभी कार्बन जम जाता है, ठीक है, तो जिसकी वजह से भी प्रॉपर वॉइस नहीं आता है, या वॉइस एकदम नहीं आता है, या आता है तो डिस्टोर्सन होता है वॉइस, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना होता है, इसको भी इसी तरह प्रॉपर क्लीन करना होता है। आईपी का यूज कर सकते हैं आप, ठीक है। आईपी का यूज करने के बाद इसको प्रॉपर आपको क्लीन करना है। आईपी से आपका हेडसेट में कोई इक्विपमेंट खराब नहीं होगा दोस्तों, ऐसा नहीं कि लिक्विड है तो खराब होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। इसको आपको अच्छे से इसको थोड़ा सा रब करना है। इससे क्या होगा कि इस पर जो भी कार्बन जमे होंगे ये पूरी तरह से क्लीन हो जाएगा, और आपके अगर इससे रिलेटेड अगर प्रॉब्लम होगा कि कनेक्ट नहीं हो रहा है इसकी वजह से या ऐसा कुछ हो रहा है, तो वो आपको प्रॉपर क्लीन हो जाएगा और आपका प्रॉब्लम इससे रिजॉल्व हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद दोस्तों जो एक और जो प्रॉब्लम आता है दोस्तों, ज़्यादातर मैं आपको बता दूं कि वो जो प्रॉब्लम आता है कि आपने दो जगह तो सॉल्व कर दिया, तीसरा जो प्रॉब्लम आता है दोस्तों यहाँ पर इसको आपने इसको सॉल्व कर दिया स्पीकर, क्योंकि क्या हेडसेट के डस्ट नेट को सॉल्व किया, तो ये हेडसेट का नेट होता है, इसको भी आप इसको क्लीन कर सकते हैं। ये होता है दोस्तों आपका बेसिक प्राइमरी सोल्यूशन जो है कि अगर आपका अगर नॉइज़ी हो रहा है या वॉइस स्लो आ रही है या वॉइस आ ही नहीं रहा है और इनके थ्रू होगा, तो ये आप इसके थ्रू अपना क्लीन करके इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद एक प्रॉब्लम आती है दोस्तों, अगर इसके बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है और वॉइस नहीं आ रही, तो उसके लिए दोस्तों क्या होता है कि आपको ये फ्री स्पीकर भी आपको रिप्लेस करना होगा, नया बदलना होगा। क्योंकि दोस्तों बता दें कि स्पीकर रिपेयर नहीं होता है, ऐसा नहीं कि रिपेयर नहीं होगा, रिपेयर होगा, लेकिन फिर उसकी क्वालिटी नहीं आती, क्योंकि अगर आपने 30,000 40,000 का हेडसेट लिया है तो शायद आप अपनी क्वालिटी के साथ कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे, तो फिर आपको फाइनली अपने स्पीकर को रिप्लेस करना होगा, जो कि मार्केट में काफ़ी कम प्राइस में मिलता है, और आप उसको परचेस करके मॉडल को बता करके और परचेस करके और आपको ऐसे ही मिलेगा, इसको ला के आप इसको इंसर्ट कर सकते हैं, अपने प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हैं घर बैठे। तो ये रहा दोस्तों बेसिक प्रॉब्लम, जो कि आपको मैंने बता दिया। एक तो आपका ये कनेक्टर होता है, इसको प्रॉपर क्लीन करना होता है, दूसरा आपका दोस्तों ये नेट है जो कि जिसमें डस्टी बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम आती है, तो इसको आपको प्रॉपर आईपी के थ्रू आपको पूरा ये क्लीन करना होता है, ठीक है दोस्तों। ये चीज़ आपका हुआ स्पीकर से रिलेटेड प्रॉब्लम। इस तरह से अपने प्रॉब्लम को आप घर बैठे ईजिली इसे प्रोसेस को फॉलो करते हुए, कुछ प्रिकॉशंस रखते हुए ईजिली अपने घर बैठे ही अपने स्पीकर से रिलेटेड प्रॉब्लम को आप रिजॉल्व कर सकते हो। और उसके बाद जब ये हो जाए, इसके बाद दोस्तों आप इसको रिफिक्स कर दें अगेन, और आप चेक करेंगे तो आपका 100% दोस्तों प्रॉब्लम इस
प्रोसेस को फॉलो करते हुए रिजॉल्व हो चुका है। आप लोग ट्राई कीजिएगा। अगर आप लोगों को किसी तरह की प्रॉब्लम आ रही है, किसी तरह का इश्यूज़ आ रहे हैं, तो दोस्तों आप लोग हमें कमेंट करें। आप लोग मुझे कॉल भी कर सकते हैं, आप लोग हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, मैं आपका पूरा सपोर्ट करूँगा। और आज के वीडियो में बस इतना ही।